नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल अरोड़ा आपके सामने फिर से हाजिर हूं एक नई गुदगुदाती कविता लेके। ये कविता एक सच्ची घटना पे आधारित है। हमारे दोस्त के साथ ये घटना घटित हुई थी, तो उसी को एक कविता के रूप में पिरोया है। उम्मीद करता हूं आपको काफी पसंद आएगी और इसका प्यार जरूर मिलेगा। तो शुरू करते हैं। शीर्षक है इसका अदला बदली। आज ये बात बता सकता हूं, अब इस बात की आजादी है। बात उस दिन की है जब हमने कहा था कि आज हमारे यार की शादी है। सर्दियों की थी पहली शादी और ऑफिस में था थोड़ा ही काम। 4 दोस्तों ने बनाया 5वें में की शादी में जाने का प्रोग्राम। बड़े दिनों बाद मिली थी इस रोज रोज की चिकचिक से छूट। चारों दोस्त तैयार हो गए पहन के चमकते दमकते सूट। शादी थी दूसरे शहर में, तो एक दोस्त ने निकाली अपनी कार। खुशी देखने लायक थी जब चारों दोस्त हुए गाड़ी में सवार। एक बोला दोस्त की शादी है, थोड़ा नाचने का मूड तो बना लो। सामने ठेका है एक अद्दा बियर, कुछ चखना तो उठा लो। ये बात सुनकर सारे दोस्त हो गए झट से तैयार, जैसे इसी क्षण का कर रहे थे बरसों से इंतजार। किसी ने बोतल पकड़ी, किसी ने पानी, किसी ने चखना। सबको था एक दूसरे पे एतबार। बस चंद ही मिनटों में हमारी कार में बन गया बार। हमारी कार में बन गया बार। टिकाकर पौवा पौवा हो गए सब टन और सेट। एक बोला जल्दी चलो कहीं हो ना जाए लेट। भगाकर गाड़ी हम पहुंचे बारात घर के पास। बारात का तो नामो निशान नहीं था आसपास। एक दोस्त बोला कि शायद हम ज्यादा मस्ती में गच्चा खा गए। अभी तो टाइम बहुत है बारात में, हम शायद जल्दी आ गए। बैंड वाले भी अभी कर रहे थे सिर्फ बजाने का रियाज। अभी 1 घंटा और बारात ना चलने का था, बारात ना चलने की थी कोई आस। दूसरा दोस्त बोला अब 1 घंटा करना पड़ेगा टाइम पास। बोला ठेका बंद होने का टाइम है और ठेका थोड़ा ही है पास। सो मिलाकर 200 करके 800 टोटल। खरीद ली हमने एक और विस्की की बोतल। टिकाकर मोटे मोटे पैग किया नशे का एहसास। दुनिया भर की बातें करी और 1 घंटा किया टाइम पास। बैंड की आवाज आई, शोर हुआ तो कुछ होश आया, जैसे सोए हुए कछुए में खरगोश घुसाया। छिड़क कर इत्र, खाकर सौंफ, सवाकर बाल, चमक गए यार। बैंड की आवाज पर थिरकने लगे पैर और सब नाचने को तैयार। क्या बताऊं क्या नाचे थे उस रात में। बस हम दिख रहे थे पूरी बारात में। चढ़कर दूल्हे के रथ पर हमने फोटो खूब खिंचाई। दी बधाई दोस्त को सहरे में, पर शक्ल नजर ना आई। खैर नाच नाच कर लग गई थी हमको भूख। सोचा अब चलते हैं मैरिज हॉल और लें भोज का सुख। चाट पकौड़ी चाउमीन डोसा पाव भाजी कुछ भी ना जम के हमने तोड़ा। सारे व्यंजन फाक दिए, एक स्टॉल भी नहीं छोड़ा। इसी बीच हमने लड़के के पिताजी को कहीं से ढूंढ निकाला और कहा ये हमारा दोस्त है, और शादी का लिफाफा उन्हें पकड़ा डाला। कुछ दोस्त कर रहे थे रसमलाई का स्वाद और हम एंजॉय कर रहे थे आइसक्रीम का कोन। इतनी देर में आया हमारे शादी वाले दोस्त का फोन। बोला कहां हो सालो, दिख नहीं रहे, तुम्हारे बिना बारात है सुनी। आकर लगाओ कुछ धमाकेदार ठुमके और रौनक कर दो दूनी। मैं बोला पी अबे हमने है, चढ़ तुझे गई है। देर हो पी हमने है और चढ़ तुझे गई है। नाच नाच के यहां हमारी टांगे थक गई हैं। थक्कर होकर चूर अब हम खाना खा रहे हैं। देर हो जाएगी इसलिए खाना खा के घर वापस जा रहे हैं। बोला सालो बोतल के साथ आज के गोली भी चढ़ाया है। मेरी बारात तो अभी निकली नहीं है, तुम का नाच आए। खाना तो हमारा अभी खुला नहीं, तुम का खाना खा रहे हो। झूठ बोल रहे हो या शादी वाले दिन ही मुझे फंसा रहे हो। मैंने कहा लक्ष्मी टॉकीज के पीछे मधुर मैरिज हॉल में हम लुत्फ उठा रहे हैं। देख तेरे पिताजी भी इधर उधर घूम रहे हैं और हमें देख मुस्कुरा रहे हैं। बोला सालो इस दारू ने कर दी तुम्हारी बर्बादी है। मधु मैरिज हॉल में नहीं, उसके पीछे मधु पैलेस में मेरी शादी है। फिर मेरा माथा ठनका। देखा स्टेज पे कुछ और ही था नाम। साला नशे में दिखा भी नहीं दोस्त का नाम। नजरें करके नीचे अब बिना चीज का रिस्क लिए चुपचाप हम इधर उधर देखे बिना मैरिज हॉल से खिसक लिए।
पहुंचे मधु पैलेस, पहुंचे मधु पैलेस, जहां दोस्त की थी शादी, दी उसे बधाई, दी उसे बधाई, थोड़ा हंसे थोड़ा मुस्कुराए, लेकिन जिंदगी भर की हो गई जग हंसाई, जिंदगी भर की हो गई जग हंसाई। तो कहे कवि राहुल अरोड़ा, कहे कवि राहुल अरोड़ा, शादी में कभी ना पिए ज्यादा शराब, शादी में कभी ना पिए ज्यादा शराब, मुफ्त की हो जग हंसाई, और शादी का माहौल भी खराब, शादी का माहौल भी खराब। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूं आपको ये कविता पसंद आई होगी, और इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मुझे शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।